किसने छेड़ा मेरी बहन को? क्या झंड लाइफ है, स्कूल के बच्चे बोलेंगे अब हमें। ये बच्चा क्लास इंटरप्ट कर रहा है, कुछ बोलो ना। मोगली दफा हो जाए तो। मैं फिर से पूछ रहा हूँ, किसने छेड़ा मेरी बहन को? चल निकल। तू यहीं रुक। सर मैं बताता हूँ।